तो चलिए शुरू करते हैं। क्या हो गया? अबे यार दुनिया बहुत जालिम है यार। क्या हुआ अब? लोगों को ना मियाँ खलीफा की आह सुनाई देती है लेकिन गरीब की आह सुनाई नहीं देती। पहले वाली क्या सुनाई देती है? आह देख तुझे भी वही सुनाई दी है। इसकी आह के चक्कर में मेरी लकीरें गायब हो गई। तुझे सुन के आ रहा हूँ मजा। अबे ओ!